ओए हल्क, तेरे पास तो बैल खरीदने के भी पैसे नहीं है, तू क्या खेती करेगा? आज मेरा वक्त खराब है, लेकिन देखना, एक दिन मैं इस गांव का सबसे महंगा ट्रैक्टर चलाऊंगा। ट्रैक्टर टोचन मुकाबला, जीतने वाले को सोने का ट्रैक्टर। बस यही मेरा मौका है। क्या हल्क इस 1000 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर को रोक पाएगा? दोस्तों, मेरी ताकत बढ़ाने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाओ। मैं हार नहीं मानूंगा। जय बजरंगबली। क्यों ठाकुर, कहा था ना, शेर जब वापस आता है तो धमाका होता है।